एक मध्यम भैया के हवाले से शेर है, मैं सब जगह पढ़ता हूँ कि तीरगी से लड़ झगड़ कर रोशनी करने लगे, तीरगी मतलब होता है अंधेरा, तो तीरगी से लड़ झगड़ कर रोशनी करने लगे, आशिकी की उम्र में हम शायरी करने लगे। तो अब धीरे धीरे मुझे पता चल रहा है मुझे क्या सुनाना है। एक स्पील पोएट्री मैंने लिखी थी कुछ दिन पहले, मैं वही शुरू करता हूँ। थोड़ी सी आशिक मिजाज वाली है तो तालियों की ज्यादा गुंजाइश नहीं होगी, बस अगर ध्यान से सुन ले तो वही काफी है। न जाने क्यों मेरी हर कही बात तुम्हें अनसुनी लगती है, न जाने क्यों मेरी हर कही बात तुम्हें अनसुनी लगती है, न जाने क्यों खुद का किया हुआ वादा तुम्हें गवारा लगता है। दिवाली की उस रात जब तेरी चाहत में तड़पा मेरा दिल, अकेले बन सुनसान से उस कमरे में हाँ खूब रोया मेरा दिल। बाहर पटाखों की आवाजें, अंदर चाहत के घी में जलते वो दिए, मैं जल रहा था तेरी यादों के अंगारों में, सब समझ रहे थे मैं खुश हूँ दिवाली की उन बहारों में। मैं जल रहा था तेरी यादों की अंगारों में, सब समझ रहे थे मैं खुश हूँ दिवाली की उन बहारों में, उस अंधेरी रातों में सब सो रहे थे, मैं रो रहा था तेरी याद ने दिल के दरवाजे पे जो फिर से दस्तक दिया था। कुछ हसीन पल को याद किए नींद मुझे फिर से आई, तेरी परछाई मेरे सपनों में कहीं फिर से छाई, वही मुस्कुराता चेहरा मुझे फिर से याद आया, वही अनकही बातें मैंने तुम्हें फिर से सुनाया। तेरी उड़ती जुल्फों में मैं कहीं फिर से खो गया था, मेरी जिदपन ने तुम्हें शायद फिर से पागल कर दिया था। फिर दरवाजे के किसी कोने से सूरज की महज दो चार किरणें आई, मेरे सपनों के उन सौगातों को न जाने क्यों कहां ले भागी। कितना अच्छा होता जो वो सपना सच्चा होता। मेरे दर्द का एहसास भी शायद तुम्हें तब होता जब जिंदगी के इस महफिल में तू मैं और मैं तू होता। देख तेरी चाहत में तुमसे ही रिहाई मांग रहा मेरा दिल, देख तेरी चाहत में तुमसे ही रिहाई मांग रहा मेरा दिल, तू कर दे आजाद मुझे रिहा करके, या कर दे आबाद अपने दिलों में संजो के।